नमस्कार दोस्तों, मैंने ये बायोमैग्नेटिक मेरे फ्रेंड के द्वारा सुना था कि इससे काफी रिलीफ मिलता है। मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ कि मैंने मेरी मिसेज के लिए ये किट ली थी, पर एक्चुअल हुआ क्या कि मेरी मिसेज को तो उससे रिलीफ मिला, बहुत ज्यादा मिला वो। पर साथ में मेरे को ये बेनिफिट हुआ कि मुझे जो खर्राटे आते थे, मेरे खर्राटे के कारण फैमिली में कोई भी व्यक्ति सो नहीं सकता था। आज वो खर्राटे मेरे टोटल बंद है। बहुत बढ़िया। मैम को क्या रिजल्ट आया, मैम से सुनना चाहेंगे। नमस्ते सर, मुझे कमर में बहुत ज्यादा दर्द रहता था, तो उन्होंने मेरे लिए बायोमैग्नेट की थेरेपी की चादर लेके आए। उस पर सोने से मुझे काफी रिलीफ मिला है। क्या प्रॉब्लम थी आपको? मुझे कमर में और रीढ़ की हड्डी में बहुत ज्यादा दर्द रहता था। अभी कैसा है दर्द? अभी बहुत काफी आराम है इसमें। कोई दवाई गोली ले रहे हैं? नहीं, पानी पी रही हूँ, बेल्ट बांधती हूँ और उस पे बेड पे सोती हूँ। बहुत बढ़िया। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे साथ में जो है संजय भाई, इनको जो प्रोडक्ट दिया, संजय भाई को खर्राटे में बहुत ज्यादा तकलीफ थी, पड़ोसियों को भी नहीं सोने देते थे, तो उसमें फायदा मिला है। और मैम को रीढ़ की हड्डी में बहुत ज्यादा पेन होता था,